भाई क्या प्रोडक्ट लेकर आए हैं आज आप? एक नंबर प्रोडक्ट लेके आए हैं आज तो। एक नंबर प्रोडक्ट? बिल्कुल सर। भाई एक नंबर प्रोडक्ट पे डिस्काउंट भी एक नंबर होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल सर, डिस्काउंट भी एक नंबर देंगे। ये दिखाइए। विक्स लेके आए हैं सर। अरे विक्स के कफ ड्रॉप्स ले आए हैं भाई, जिंजर फ्लेवर के कफ ड्रॉप्स है। ये एमआरपी की है शुभम इसकी? एमआरपी है सर इसकी 20 रुपीज। ये देखिए चेक कर सकते हैं, 20 रुपीज की एमआरपी है। डिटेल सारी यहाँ पे मेंशन्ड है। 4/25 की एक्सपायरी है सर। और डिस्काउंट? और डिस्काउंट इस पे मिलेगा 35% ऑफ। 35% ऑफ? बिल्कुल सर। भाई फ्लेवर वगैरह है अवेलेबल इसमें? बिल्कुल सर, इसमें फ्लेवर्स भी अवेलेबल हैं। सारे फ्लेवर? सारे फ्लेवर अवेलेबल हैं सर। ठीक है भाई।